बहुत ही ठंड है। देखो बारिश आ रहा है ना, ठंडा ठंडा बारिश, ठंडा ठंडा चिल। यार गुड मॉर्निंग यार सबको। आज तो सुबह उठते बारिश आना स्टार्ट हो चुका है। देखो पूरा बारिश आ रहा है सुबह से। जितना भी नॉर्थ ईस्ट में बारिश आएगा लगता है, नॉर्थ ईस्ट जैसे कि मिज़ोरम, असम, नागालैंड, और थोड़ा स्लाइटली साइक्लोन भी हो सकता है। ठंडा सुबह से जैकेट पहन चुका हूँ। सुबह उठते ही जैकेट, अंधेरा अंधेरा अंधेरा। यहाँ आता हूँ लाइट के सामने, यहाँ भी देखो बारिश हो रहा है ठीक से, करंट भी नहीं है। और देखो ये है हमारा बिल्ली किस तरह से ये सो रहा है पूरा नींद में, मस्त एकदम मस्त। You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit. हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। काफ़ी दिनों के बाद आज मुझे मौका मिला है मोटो ब्लॉगिंग करने के लिए, तो निकल पड़ा हूँ मोटो ब्लॉगिंग करने के लिए। 5-10 मिनट का कोशिश करूँगा रिकॉर्ड करने के लिए। आप लोगों को नए नए जगह दिखाने का दिल तो करता है, लेकिन यह टाइम ही नहीं मिलता है ना मुझे। और आजकल मौसम भी ख़राब है, पिछले 3-4 दिनों से लगातार बारिश आ रहा है। आज भी सुबह सुबह आया था, लेकिन अभी फ़िलहाल में नहीं है। ठीक है, बिल्कुल मौसम भी बिल्कुल क्लियर। देखिए यहाँ से भी नज़र आ रहा है हमारा एरिया, वो पहाड़ों के बीच में। देखो आप लोगों को नज़र आ रहा होगा। पहाड़ी इलाका में ये फ़ायदा है कि यहाँ मौसम बिल्कुल ठंड रहता है हमेशा, लेकिन रेनी सीज़न में बहुत ही डर रहता है लैंडस्लाइड का। जो आपको दिखा रहा हूँ अभी, यहाँ से भी काफ़ी पत्थर नीचे गिरा करता है। मेरा बोलने का मतलब है कि यहाँ इस जगह में भी काफ़ी लैंडस्लाइड होता है यहाँ। Much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. I would. We talk on. यार भाग भाग के जा रहा हूँ। मैंने सोचा कि दुकान बंद कर दिया होगा इन लोगों ने, लेकिन नहीं किया, अभी तक खुला ही है। ओ करंट चला गया यार।